ये बहुत खतरनाक हिट थी। यही है जो इंसान जिंदा रहने में सक्षम है, वही इंसान ताकतवर है। ये सही है। ओए, क्या तुम ठीक हो? लानत है, तुम बस लोगों को मारते फिरते हो। लोगों का क्या कसूर है? इस दुनिया में जो भी ताकतवर है, वो जो चाहे वो सब कर सकता है। अपनी सोच को रोको, इससे पहले तुम्हें पछताना पड़े। तुम ऐसा कह सकते हो अगर तुम पृथ्वी में सबसे मजबूत इंसान हो। अभी मुझे मेरी पूरी शक्ति नहीं मिली है, नहीं तो मैं अपनी शक्ति दिखाता और तुझे खत्म कर देता।